अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। गुड वसाम, गुड मॉर्निंग। मॉर्निंग। मॉर्निंग सर। टुडे वी हैव टू स्टार्ट नेक्स्ट लेसन। यस सर। We have completed all tenses. अगर आपको मसला कोई प्रॉब्लम है किसी टेंस में तो उसे क्लियर कर लेते हैं। अगर टेंसेज आपके क्लियर हो गए सारे, कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आगे चलते हैं। क्या कहते हैं आप? सर प्रॉब्लम नहीं है सर, आगे चलते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं सर। आज हमारे जो हैं वो नेगेटिव सेंटेंसेस हैं। ये भी हमारे लैंग्वेज ग्रामर कैसा भी है, लैंग्वेज कैसा भी है। यस सर। चलें शुरू करते हैं। नेगेटिव सेंटेंसेस ये हैं जी, मनफी जुमले। नेगेटिव सेंटेंस है मनफी जुमले। इनके लिखे पहले यू हैव टू राइट रूल्स, बेसिक रूल्स, बुनियादी असूल। यू हैव टू राइट बेसिक रूल्स, बुनियादी असूल, बेसिक रूल्स, बुनियादी असूल। नंबर वन लिखें आप, यू आर राइट। नंबर वन, आई विल स्पीक इंग्लिश एंड यू हैव टू नोट इन इंग्लिश टू बेसिक रूल्स रिगार्डिंग नेगेटिव सेंटेंसेस। फर्स्ट ऑफ ऑल, वी डिनाई In these sentences, we deny in these sentences. Yes? Sentences. Okay, sir. I repeat it now. We deny in these sentences. Yes. इन जुमलों में हम इनकार करते हैं। Deny तो इनकार करना। Second rule. We use not you have to write in commas. We use not. Yes, sir. Must in these sentences. हम इन जुमलों में not का इस्तेमाल लाजमी करते हैं, जरूरी तौर पर करते हैं, लाजमी करते हैं। Must. We use not है not, अब है commas के अंदर। We use not, must, yes, sir. In these sentences. In these sentences. लाजमी तौर पे हम in these sentences. Not का इस्तेमाल करते हैं। Use करते हैं। Okay, next. Number three rule. Number third rule. We use not after helping verb. We use not after helping verb. After helping verb. लिख लिया सर। In many tenses. We use not with helping verb in many tenses. In many tenses. Okay. Next. If we change to present indefinite tense in the negative sentence, If we change to
present definite tense in the negative sentence, then we use does not. Then we use does not. Does not. Yeah, you have to write does not within commas. If we change to present definite tense in the negative sentence, then we use does not. Does not after pronoun. After pronoun or subject. यहाँ पे full stop लगाए. You have to use full stop here. Next, if we change to present continuous tense in the negative sentence, if we change to present continuous tense, yes, sir. If we change to present continuous tense in the negative sentence, then sir, if we change to negative sentence, if we change to present continuous tense in the negative sentence, then if we change to present continuous tense in the negative sentence, then then we use am not. Okay, sir. Then we use am not. You are right, am not in commas. Am not, comma, or not. Am. Present continuous tense सीखा होगा आपने ना? साथ आपने not लगा देना है ना? Am not. Yes, sir. Am not. Am not. ठीक है. Comma. Am not. Are not. Are not. Are not. And is not. According to need. Not. According to need. According to need of the zarurat ke mutabik. According to need. According to need. Okay, sir. Jawad, did you write? Yes, sir. Okay, next point. If we change to present perfect tense in the negative sentence, if we change to present perfect tense in the negative sentence, then if we change to present perfect tense again, sir, in the negative sentence, if we change to present perfect tense in the negative sentence, then then we use has not or have not according to need. Then we use has not or have not according to need. Dekh liya sir. Has not aur aage ji. Then we use has not or have not or have not according to need. Okay. Next, if we change to present perfect continuous tense, if we change to present perfect continuous tense in the negative sentence, sir, if we change to present continuous tense again, if we change to present perfect continuous tense, present perfect continuous tense, if we change to present perfect continuous tense in the negative sentence, then we use has not been or have not been according to need. Then we use has not been or have not been according to need.
Has not been है सर, सिर्फ has not है. Has not been or have not been according to need. Yes sir, लिख लिया. Next, if we change to past indefinite tense in the negative sentence, if we change to past indefinite tense in the negative sentence, then we use did not. दोबारा से बोलें. If we change to past indefinite tense in the negative sentence, then we use did not. Then we use did not. Okay, sir. And we use first form of verb. And we use first form of verb. सर मिस्टेक हो गई बीच में से. आई रिपीट इट नाउ. इफ वी चेंज टू पास्ट इंडेफिनिट टेंस इन द नेगेटिव सेंटेंस देन वी यूज डिड नॉट देन वी यूज फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब. ये मैं आपको समझा दूंगा, आप लिख लें पहले, आपको सारा समझा दूंगा मैं. मैं रिपीट करता हूं इसको. आई रिपीट इट. If we change to past indefinite tense in the negative sentence, then we use did not. Then we use first form of verb. Did not. And we use first form of verb. And we use first form of verb. Next. If we change to past continuous tense in the negative sentence, if we change to past continuous tense, if we change to past continuous tense in the negative sentence, then we use was not or were not. Then we use was not or were not according to need. Need. Then we use was not or were not. Was के साथ आपने not लगा देना है, वर्क साथ not लगा देना है. According to then need. Then we use was not or were not according to need. Was not or were not according to need. लिख लिया सर. ओके. इफ वी चेंज टू पास्ट परफेक्ट टेंस, इफ वी चेंज टू पास्ट परफेक्ट टेंस इन द नेगेटिव सेंटेंस, then we use had not. With all pronouns. Okay, sir. Next. Then we use, sir. Yes. Negative sentence. Then we use had not. Had not. H-A-D. Had not. Had not with all pronouns. Noted? Okay, sir. If we change to past perfect continuous tense in the negative sentence, then
then we use then we use okay. Had not been with all pronouns we use had not been with all pronouns had not been again sir with all pronouns likh liya sir next if we change to future indefinite tense in the negative sentence if we change to future indefinite tense in the negative sentence then we use will not or shall not then we use will not or shall not according to need okay sir likh liya sir next if we change to future continuous tense in the negative sentence then we use will not be or shall not be according to need then we use will not be or shall not be according to need kar liya sir sir beech mein se kati gayi thi ek dobara repeat kare okay if we change to future continuous tense in the negative sentence then we use will not be or shall not be according to need will not be or shall not be according to need will not be na will not be be aapne future continuous tense sikha hua na aapne wahi hai be lagega na be will not be or shall not be according to need tense pakke hone chahiye sikhne ke liye हर चीज सीखने के लिए टेंस पक्के होने चाहिए लैंग्वेज सीखने के लिए ग्रामर में परफेक्ट होने के लिए टेंसेस में कर लिया सर ग्रिप होनी चाहिए आपकी जी नेक्स्ट यस सर इफ वी चेंज टू फ्यूचर परफेक्ट टेंस इन द नेगेटिव सेंटेंस इफ वी चेंज टू फ्यूचर परफेक्ट टेंस इन द नेगेटिव सेंटेंस देन इफ वी चेंज टू फ्यूचर परफेक्ट टेंस इन द नेगेटिव सेंटेंस देन then we use will have not or shall have not according to need then we use will have not or shall have not according to need Noted. Yes, sir. आगे बोलें. Next, if we change to future perfect continuous tense in the negative sentence, if we change to future perfect continuous tense in the negative sentence, then we use will have not been will have. Not been or shall have not been according to need. If we change to change future perfect continuous tense in the negative sentence, then we use will have not been or shall have not been according to need.
ओके एक मिनट सर, सर ये वापस रिपीट करें। इफ वी चेंज टू फ्यूचर परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस, फ्यूचर परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस इन द नेगेटिव सेंटेंस, ठीक है सर, देन वी यूज विल हैव नॉट बीन और शैल हैव नॉट बीन अकॉर्डिंग टू नीड। ओके सर, ओके अब थोड़ा सा आपको ओके सर लिख लिया, थोड़ा सा समझाना है, बहुत जरूरी है ये। देखें मेन बातें मैं बताता हूँ आपको, ताकि फिर हम इसको इसकी एग्जांपल भी शुरू करनी है। आज हमने आज हमारा जो दिन है इसी पे लगेगा आज, ठीक है ना, आज क्लास इसी की होगी सर, क्योंकि ये बड़ी अहम चीज़ है, बहुत ही अहम मामला है, अक्सर लोगों को ये भी नहीं आते क्योंकि टेंसेस नहीं आते। देखें मैंने आपको कहा कि इस जुमलों इन जुमलों में इनकार पाया जाता है, जब किसी आपने इनकार किसी को करना होता है तो आप इन जुमलों का सहारा लेते हैं। ओके सर, दूसरी बात यह कि नॉट का इस्तेमाल लाजमी है इन जुमलों में। फिर ज्यादातर टेंसेज में हम हेल्पिंग वर्ब के साथ ना अगर नॉट लगा देते हैं तो हमारे मफी जुमले जुमले बन जाते हैं, बाकी है, सब कैसे रहता है, ठीक है। फिर ओके सर, प्रेजेंट डेफिनेट टेंस और पास्ट इंडेफिनेट टेंस में थोड़े से मामलात हैं, ये समझने पड़ेंगे आपको। जैसे कि आपको प्रेजेंट डेफिनेट टेंस में प्रोनाउन ही शी और इट के साथ जब आप वर्ब का इस्तेमाल करते हैं तो वर्ब से एस ई का इजाफा करते हैं, वही मामला नेगेटिव सेंटेंस में है कि आप डज नॉट लगाते हैं, डज नॉट, ये ई एस जो है वही आपका जब वर्ब ई एस लगा हुआ है, एस लगा हुआ है, वही आपका डू के साथ लग जाता है ई एस। समझे मेरी बात आपको? जैसे कि वो किताब पढ़ता है, वो किताब नहीं पढ़ता है, ही रीड्स अ बुक, ही डज नॉट रीड अ बुक। इसका बेहतर ये है कि आप साथ साथ एग्जाम्पल करते जाएं, ठीक है, एग्जाम्पल शुरू कर दें ताकि आपको इंप्लीमेंट हो जाएगा जो अकॉर्डिंग टू रूल्स एग्जाम्पल्स विल बी डन, देन यू कैन कंपेयर टू रूल्स एंड एग्जाम्पल्स, देन यू कैन पिक वेल, यू कैन अंडरस्टैंड वेल इन दिस वे। लेट यू स्टार्ट एग्जाम्पल्स नाउ। मैंने आपको कहा ही रीड्स अ बुक, वो किताब पढ़ता है, साथ साथ टेंस का नाम लिखते हैं, प्रेजेंट डेफिनेट टेंस है ये, ही रीड्स अ बुक, इसी को चेंज करेंगे हम नेगेटिव सेंटेंस में। इस तरह हर टेंस को चेंज करेंगे नेगेटिव सेंटेंस में। टेंस में और सेंटेंस में फर्क होता है, टेंसेस जमाने हैं और सेंटेंसेस जुमले हैं। जी लिख लिया आपने, एग्जाम्पल शुरू की आप, ही रीड्स अ बुक, वो किताब पढ़ता है, He does not read a book, वो किताब नहीं पढ़ता है, He does not read a book। फिर आप जो है S वहां से हटा देंगे read का और वो ES लगा देंगे do के साथ, ये आपको मैंने देगा है का, वो किताब नहीं पढ़ता है, He does not read a book। समझ आ रही बात को मेरी? पर आवाज ही नहीं आ रही। आवाज नहीं आ रही है? Yes, sir. ठीक है सर, सिग्नल का प्रॉब्लम है, ये यूट्यूब पे सर होगा ना ये वाला लेक्चर? क्या चीज? ये जो आज वाला लेक्चर है सर, यूट्यूब पे होगा ये वाला लेक्चर? हाँ आप लोग हो जाते हैं ना यूट्यूब पर, आप वहां से। ठीक है सर, मैं यूट्यूब, कोई मसला नहीं, आप आवाज काट रही, ये YouTube से ले लेंगे, आज ही मिल जाएंगे आपको, आज को चेक कर लीजिएगा आप घंटे अपना सॉरी 2 घंटे के बाद, ठीक है? यस सर, आप पिक करते रहे ना, जो समझ आ रहा है तो करें ना, ठीक है? ओके सर, बाकी तो आपको वहां से इजीली हो जाएगा, कोई इशू नहीं है। अच्छा, ही रीड द बुक, ही डज नॉट रीड अ बुक, रीड आर ई ए डी, क्योंकि ई एस लग गया डू के साथ, इस वजह से लिख लिया। कौन सा टेंस है? अब देखो बकरी अजीब सी हो ही नहीं, अच्छी देखा
देखा ना अच्छी पार्ट है देखा ना हां ना ये ओटे लगाऊंगा ये आपको बोर्ड पे लिख दूं मैं बोर्ड पे लिख दूं यस सर ये ज्यादा बेहतर है ना बिल्कुल अजीब भी हुई थी बैठी नहीं उठनी है देखा नहीं नहीं खाता शायद कुछ नहीं देखा बड़ी बकरी हां हां बड़ी माइक ऑफ कर दो He reads a book. ताकि आप एक एग्जांपल था कि आपके सामने प्रोमिनेंट नजर आ जाए एक एक एग्जांपल मैं करता जाऊंगा और आप उसको चेंज करते टेंस को चेंज करते रहेंगे दूसरे में अब एक इसी की एग्जांपल एक और है दे रीड अ बुक वो किताब पढ़ते हैं दे रीड अ बुक अब इसका क्या होगा दे डू नॉट रीड अ बुक दे डू नॉट माइक माइक को ऑफ कर दें जरा आपके माइक ऑफ कर दें अपने माइक में कंफ्यूजन हो रही है आवाज जो है ना क्लियर नहीं आती फिर आपको ये देखें दे डू नॉट रीड अ बुक वो किताब नहीं पढ़ते हैं दे डू नॉट रीड अ बुक हैं की वजह से अपने डू नॉट लग गया जाहिर है दे डू नॉट रीड अ बुक ये आपका प्रेजेंट डेफिनेट टेंस है दोनों आपके प्रेजेंट डेफिनेट टेंस की एग्जांपल्स हैं ही शी इट से आप डज नॉट लगाएंगे दे वू योर आई से आप डू नॉट लगाएंगे नेगेटिव नेगेटिव सेंटेंस में चलें आगे कर लिया आपने यस सर हो गया अब आगे है पहले कंटेक्स्ट टेंस आपका है इसी को चेंज कर लेंगे हम दूसरे टेंस में दे आर रीडिंग अ बुक वो किताब पढ़ रहे हैं दे आर रीडिंग अ बुक यहाँ पर टेंस है दे आर रीडिंग अ बुक इसी को हम चेंज कर देंगे नेगेटिव सेंटेंस में तो यहां पे आ जाएगा दे आर नॉट रीडिंग अ बुक दे आर नॉट यहां पे नॉट लगा रीड आर को आप नॉट लगा दिया नेगेटिव सेंटेंस बन गया आपका इसी तरह आई एम रीडिंग अ बुक आई एम नॉट रीडिंग अ बुक ही इज रीडिंग अ बुक ही इज नॉट रीडिंग अ बुक या खुद एग्जांपल बनाएंगे ओके या खुद बनाएंगे फिर नेक्स्ट है ही हैज रीड अ बुक ही हैज रीड अ बुक प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है अब जब चेंज करेंगे नेगेटिव सेंटेंस में क्या करेंगे ही हैज नॉट रीड अ बुक He has not read a book. Has a not लिखा देंगे जैसे आपको रूल लिखा हुआ आपने अब दूसरा था they have read a book वो किताब पढ़ चुके हैं they have read a book
they have read a book, they have not read a book, not लगा दें have के साथ, they have not read a book. They have not read a book. कर लिया आपने? Yes, sir. आगे है present perfect continuous tense है. He has been reading a book. He has been reading. Reading a book for 1 year. आप क्या करेंगे आप नेगेटिव में? He has not been. यहाँ पे not आ जाएगा. Has been के जगह में not लगा देंगे आप. Negative बन जाएगा आपका. He has not been reading a book for 1 year. Negative sentence हो गया आपका. सर दिखाई सही नहीं दे रहा. दिखाई नहीं दे रहा? Yes sir. हल्का हल्का लिखा हुआ है. मैं बोल देता हूँ लिख लें ना आप. आप लिख लें. तो मार्केट थोड़े लाइट हैं थोड़े से. Yes sir. He has been yes, reading sir. A book for 1 year. ये present perfect continuous tense है. He has been reading a book for 1 year. इसको change करेंगे हम negative sentence में. He has not been. Has because मैं not लगा दें. बाकी वो ऐसे कैसे रहेगा आगे? Okay? Yes sir. Has been के जगह में not लगा देंगे आप negative बन जाएगा. अब ज़बानी कर लें थोड़ा मार्केट थोड़ा light है. आज़माई लिख लें वो ठीक है. मैं बोल दूंगा आपको. अच्छा आगे जो था आपका दूसरा वो दे का था कि दे हैव बीन रीडिंग अ बुक फॉर 1 year. दे हैव बीन रीडिंग अ बुक फॉर 1 year. दे हैव बीन रीडिंग अ बुक फॉर 1 year. दे हैड बीन रीडिंग अ बुक फॉर 1 year. इसका होगा दे हैव नॉट बीन रीडिंग अ बुक फॉर 1 year. दे हैव नॉट बीन रीडिंग अ बुक फॉर 1 year. दे हैव नॉट बीन रीडिंग अ बुक फॉर 1 year. हैपी के जमे आप नॉट लगा देंगे नेगेटिव बन जाएगा. हैपी वर्क के इनके दोनों के दरमियान में आप नॉट लगा देंगे जी. इसके बाद नेक्स्ट है आपका पास्ट इंडेफिनिट टेंस. ही प्लेड द मैच. उसने मैच खेला. ही प्लेड द मैच. उसने मैच खेला. ही प्लेड डिड नॉट नेगेटिव होगा. ही डिड नॉट प्ले द मैच. उसने मैच नहीं खेला. ही डिड नॉट प्ले द मैच. ही डिड नॉट प्ले द मैच. फिर वर्क की पहली फॉर्म लग जाएगी आपकी जब डिड क्योंकि खुद सेकंड फॉर्म में वर्क की इसलिए आगे में वर्क की पहली फॉर्म लगा देंगे. डू की सेकंड फॉर्म डिड है इसलिए फिर हम प्ले लगा देंगे आगे वर्क की पहली फॉर्म लगा देंगे. दोनों फॉर्म इकट्ठी इस्तेमाल नहीं हो सकती यानी कि सेकंड फॉर्म तो इसलिए ये एक रूल है. ही प्लेड द मैच. ही डिड नॉट प्ले द मैच. तमाम प्रोनाउन के साथ आपने नेगेटिव सेंटेंस में डिड नॉट लगाना है. तमाम प्रोनाउन्स के साथ ये याद रखें इस बात को. आगे वर्ब की पहली फॉर्म आ जाएगी जैसे प्ले है. ही डिड नॉट प्ले द मैच. उसने मैच नहीं खेला. चलें आगे. यस. ही वाज प्लेइंग द मैच. ही वाज नॉट प्लेइंग द मैच. पास्ट कंटीन्यूअस टेंस है आपका. ही वाज प्लेइंग द मैच. नेगेटिव में करेंगे ही वाज नॉट प्लेइंग द मैच. He was not playing the match. He was not. मैं चाह रहा हूँ 40 मिनट की आपकी क्लास हो जाए ना कंप्लीट तो फिर आप YouTube से उसको ले लीजिएगा. ठीक है ना? आपके थोड़ी एग्जाम्पल रह गई हैं बस. बाकी आप अपने होमवर्क करके मुझे भेज देंगे. ठीक है? He was not playing the match. I am.
I was playing the match. I was not playing the match. Okay. आगे लिखें. They were playing the match. They were not playing the match. They were playing the match. They were not playing the match. जल्दी करें शाबाश, जल्दी करें. यहाँ पे क्लास 40 मिनट्स की होगी. सेशन क्योंकि कंप्लीट होने वाला है आपका ये पहला जो है, ताकि आपकी ये कंप्लीट हो जाए आज नेगेटिव सेंटेंसेस आपके. चलें आगे चलें. जवाब प्लेइंग. यस सर. दे हैड प्लेड द मैच. पास्ट परफेक्ट टेंस है. दे हैड प्लेड द मैच. दे हैड नॉट प्लेड द मैच. दे हैड प्लेड द मैच. दे हैड नॉट प्लेड द मैच. चले आगे. यस सर. दे हैड बीन प्लेइंग द मैच फॉर वन ईयर. पास्ट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस. दे हैड बीन प्लेइंग द मैच फॉर वन ईयर. दे हैड बीन प्लेइंग द मैच फॉर वन ईयर. दोबारा बोलने सर, काटे गया था. दे हैड बीन प्लेइंग द मैच फॉर वन ईयर. They had been playing the match for one year. They had not been playing the match for one year. सिर्फ आप not लगा दें बीच में. Had been के बाद not लगा दें. बजाय पूरा लिखने के ना सिर्फ बीच में not लगा दें. पहले tense है, negative not लगाएंगे negative हो जाएगा. They had not been playing the match for one year. वो एक साल से match नहीं खेल रहे थे. Okay? They had been playing the. They had not been playing the match for one year. They had not been playing the match for one year. सिर्फ आपने not लगाना है, had been के दिमाग में, बस आपका negative बन जाएगा. आगे चलें. They had been playing the match for one year. तो negative sentence आपका होगा they had not been playing the match for one year. आप सिर्फ had been के दिमाग में not लगा दें, negative बन जाएगा आपका. Simple. Okay sir. आगे चलें. They will play the match. Future indefinite tense. They will play the match. They will play the match. Or negative ho jayega. They will not play the match. Ho gaya? They will not play the match. Okay. Future continuous tense hai. They will be playing the match. They will be playing the match. They will be playing the match. They will not be playing the match. वो मैच खेल रहे होंगे, वो मैच नहीं खेल रहे होंगे. ओके सर. आगे आगे नेक्स्ट है फ्यूचर परफेक्ट टेंस है. दे विल हैव प्लेड द मैच. वो मैच खेल चुके होंगे. दे विल हैव प्लेड द मैच. वो मैच खेल चुके होंगे फुल स्टॉप. दे विल हैव नॉट प्लेड द मैच. वो मैच नहीं खेल चुके होंगे. दे विल हैव नॉट प्लेड द मैच. दे विल हैव नॉट प्लेड द मैच. लास्ट आपका टेंस है. आगे करेंगे नेगेटिव सेंटेंस में. करें आगे. यस सर. सेशन खत्म होगा, क्लास खत्म हो जाएगी आपकी जैसे ही. अच्छा लिखें. दे विल हैव बीन प्लेइंग द मैच फॉर वन ईयर. दे विल हैव बीन प्लेइंग द मैच फॉर वन ईयर. दे विल हैव बीन प्लेइंग द मैच फॉर वन ईयर. मुझे आपने होमवर्क भेज देना मुझे आपने, ठीक है? दोनों ने, शुएब ने, फाजिल अपना जवाब और